हाय एवरीवन, दिस इज़ मी सृष्टि एंड वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम बनाने जा रहे हैं कुरकुरी भिंडी, जिसको कि हमने रेस्टोरेंट्स में तो खूब खाया है, घर पे भी बनाते हैं, बट डीप फ्राई करके बनाते हैं। तो आज हम इसको बनाएंगे माइक्रोवेव में एंड इसका टोटल कुकिंग टाइम है 15 मिनट्स। फॉर फर्स्ट 10 मिनट्स हम इसको माइक्रोवेव करेंगे एंड रेस्ट ऑफ द 5 मिनट्स आप चाहें तो इसे सेक्शंस में डिवाइड कर सकते हैं। आप 2-2 मिनट करके इसको आगे बढ़ा सकते हैं, डिपेंडिंग कि आपको कितनी क्रिस्पीनेस चाहिए। बिफोर मूविंग ऑन, अगर आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया देन प्लीज़ टू लाइक एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड पसंद आएगा तो शेयर ज़रूर से कीजिएगा। सो या लेट्स जस्ट मूव ऑन टू अवर रेसिपी नाउ। लिए 250 ग्राम्स ऑफ भिंडी, जिसको कि मैंने वॉश करके और एक किचन टॉवल में अच्छे से पोंछ लिया है, क्योंकि अगर इसमें ज़रा सा भी मॉइस्चर होगा तो भिंडी उतनी कुरकुरी नहीं बनेगी। तो मैं इसे अच्छे से पोंछ लेना है। फिर हम इसके साइड्स को ट्रिम करेंगे ऊपर और नीचे से, और ये इसको ट्रिम करने के बाद हम इसको 4 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। आप चाहें तो इसे कोई भी शेप दे सकते हैं, बट मैं इसको लंबा काट रही हूँ और इस तरीके से हम इसे 4 पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। और मैंने कुछ ऑलरेडी करके रखी हुई हैं और इसी तरीके से हम बाकी सारी भिंडियों को भी काट लेंगे। हम इसमें बेसन मिलाएंगे। तो मैंने यहाँ पर 4 टीस्पून्स ऑफ बेसन डाला हुआ है और उसके बाद मैं ये चावल का आटा डाल रही हूँ। ये मैं 3 टीस्पून्स डालूँगी। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप मैदा भी मिला सकते हो उसकी जगह पर। सेम क्वांटिटी रहेगी, 3 टीस्पून्स ऑफ मैदा। उसके बाद मैं ये सॉल्ट डाल रही हूँ एज़ पर द टेस्ट। रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून और मैं 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। उसके बाद हम धनिया पाउडर डालेंगे। तो करीब 1 टीस्पून धनिया पाउडर मैं इसमें डाल रही हूँ। और हाफ़ टीस्पून या 1/4 टीस्पून करीब गरम मसाला इसमें डाल देंगे। और ये हाफ़ टी स्पून मैंने किचन किंग पाउडर यूज़ किया हुआ है। अगर आपके पास नहीं है तो आप चाट मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं या कोई और मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं, वरना उसके बिना भी चलेगा। और यहाँ पर 3 टीस्पून्स ऑफ ऑयल डाल देंगे, जिससे कि हमारे जो मसाले हैं वो भिंडियों में अच्छे से कोट हो जाएंगे। क्योंकि हमारी भिंडियाँ बिल्कुल ड्राई हैं तो इसको अच्छे से कोट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी उसमें क्रिस्पीनेस आएगी। डालने के बाद अब हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और अगर स्पून से अच्छे से मिक्स ना हो तो आप हाथ का भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने हाथों से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, ताकि सारी भिंडियों में मसाला और बेसन अच्छे से कोट हो जाए। अब इस तरीके का एक नॉन स्टिक तवा लिया हुआ है, ये हर माइक्रोवेव के साथ आता है। मैंने इसको ग्रीस नहीं किया है नीचे से। हम इस पर ऐसे ही भिंडियों को प्लेस करेंगे और कोशिश करें कि भिंडियों को दूर दूर ही प्लेस करें। अगर आपके पास ज़्यादा भिंडियाँ हैं, 250 ग्राम से 250 ग्राम से अगर आपके पास ज़्यादा भिंडियाँ हैं, लेट्स से अबाउट अगर 500 ग्राम से, तो आप 2 बैचेस में इसको बना सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो आप इसको 2 बैचेस में आराम से बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसको दूर दूर प्लेस कर रहे हैं। तो हमने ये सारी भिंडियों को स्प्रेड करके इस पर रख दिया है नॉन स्टिक तवे पर। और अब इसमें मेरे पास नीचे थोड़ा सा बचा हुआ मसाला है, वो भी हम इसके ऊपर डाल देंगे। और उसके बाद मैं करीब 1 टीस्पून ऑफ ऑयल ड्रिज़ल कर रही हूँ। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आपकी मर्ज़ी है तो आप करें, नहीं मर्ज़ी है तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। अब हम इसको माइक्रोवेव में रखेंगे। तो चलिए अब हम इसको माइक्रोवेव में लगा देते हैं। यहाँ मैं 10 मिनट्स के लिए इसको माइक्रोवेव में लगा रही हूँ। मैंने कोई मोड नहीं यूज़ किया, ये सिंपल माइक्रोवेव मोड पर लगा रहे हैं हम। तो ये 10 मिनट्स का टाइमर हमने सेट कर दिया है। अभी करीब 5 मिनट बचे हुए हैं। इस बीच में हम खोलेंगे माइक्रोवेव और भिंडियों को एक बार टर्न कर देंगे, ताकि वो हर तरफ से इवनली कुक हो जाएं।
तो हम इन्हें चला देंगे। आप देख सकते हैं कि हमने इसमें कितने कम ऑयल का यूज़ किया हुआ है, जिस चीज़ को हम डीप फ्राई करके बनाते हैं, और टाइम भी इसमें कितना कम लग रहा है। तो अब हमने बंद कर दिया है और हम वापस से इसको स्टार्ट कर देंगे। तो 10 मिनट्स हो चुके हैं। वापस से अब हम इसे 5 मिनट्स के लिए लगाएंगे। मैंने ऑलरेडी 10 मिनट्स बाद जब पूरे हो गए थे, मैंने भिंडियों को चला दिया है और मैंने ये वापस से 5 मिनट के लिए लगाया हुआ है। 2.5 मिनट हो चुके हैं। अब हम वापस से खोलेंगे और इसमें अब मैं आमचूर का पाउडर मिला रही हूँ। करीब ½ टी स्पून है ये। खटाई आमचूर जो भी आपको डालना है आप डाल सकते हैं। तो ये ½ टी स्पून है और मैं इसको इसमें स्प्रिंकल कर दूँगी और इसको एक बार हम वापस से मिक्स कर देंगे। और हम वापस से इसको स्टार्ट करेंगे जब तक कि इसमें 2.5 मिनट कंप्लीट ना हो जाए। तो 2.5 मिनट हो चुके हैं हमारे बचे हुए और हमारी ये भिंडी बन के तैयार है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बनी हुई है एंड यू कैन फील द क्रिस्पीनेस ऑफ इसका आप क्रिस्पीनेस फील कर सकते हैं इस भिंडी का। और क्रिस्प हो गई है और मैं इसको आपको एक भिंडी को तोड़ के दिखाती हूँ। आप ये देख सकते हैं कि किस तरीके से ये टूट। अब हम इन भिंडियों को एक बाउल में सर्व कर लेंगे। तो आपने देखा कि हमने इन भिंडियों को कितने कम ऑयल में और कितने कम समय में तैयार कर लिया है। सो नाउ व्हेनेवर यू फील लाइक ईटिंग दिस कुरकुरी भिंडी, आप इसे बिल्कुल गिल्ट फ्री मैनर में आप इंजॉय कर सकते हैं क्योंकि ये बिल्कुल कम ऑयल में बनी हुई है। तो अपने एक्सपीरियंसेस मुझसे कमेंट सेक्शन में लिख के शेयर करना मत भूलिएगा। टिल देन स्टे ब्लेस्ड, हैप्पी कुकिंग एंड बाय बाय फ्रॉम माय साइड।